राम राम भाइयों। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अर्जुन ऑटो सेंटर। और आज हम देखेंगे टीवीएस जुपिटर की मीटर रेसेन जो पेट्रोल कंपनी की है। और एमआरपी है 1034 रुपया। 1034 एमआरपी है। देखते इसको खोलते हैं। फुल पैकिंग फुल सेफ्टी आता है ये। ये मीटर काटा, ये पेट्रोल काटा है। पेट्रोल काटा था ना, पेट्रोल काटा है तो नोपिन का सॉकेट आता है। और बिल्कुल ओरिजिनल सॉकेट आता है। यह मीटर केबल लगता है। ये यहाँ पे मीटर केबल लगेगा। ये लैंप का है। 1 2 3 4 लैंप 5 लैंप लगता है। एक वायर भी है। और ये पेट्रोल का है। ये देखिए